जितना मर्जी कोशिश कर लो, जितना मर्जी जो मर्जी कर लो, अगर टेक्नोलॉजी का फायदा है तो नुकसान भी है। क्यों? ये तुम जितना मर्जी ट्राई कर लो, जितना मर्जी कोशिश कर लो, जितना मर्जी जो मर्जी कर लो, अगर टेक्नोलॉजी का फायदा है तो नुकसान भी है। क्यों? ये तुम लोगों ने डायलर देखा है, ये बड़ा पुराना डायलर है, मतलब 5 साल पुराना, ठीक नहीं है, बट हाँ उस टाइम पे अपन लोगों ने काफी महंगा लिया था ये। जब तक तो हमारे कॉपर वाला वाईफाई लग रखा था, मतलब जिसमें कॉपर की तार होती है, तब तक तो एकदम बढ़िया चल रहा था ये। बट जैसे अपन लोगों ने ऑप्टिकल फाइबर केबल लगवाई, डेड, खत्म स्टोरी। बट एनीवेज, सो हे गाइस, गुड आफ्टरनून, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, वेलकम है आपका एक बार फिर से मेरी दुनिया में। होप यू ऑल आर डूइंग कल से बहुत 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 ही ज्यादा बढ़िया। सही बात बताऊं तो कल रात को बहुत खतरनाक नींद आई, मतलब हद से ज्यादा प्यारी नींद आई। पहले तो मैं आराम से टीवी पे मूवीज वगैरह देख रहा था, मूवीज देख भी नहीं रहा था, मूवीज के रिव्यू देख रहा था। अभी हाँ केडी मूवी देखूं मैं जो मेरे लिए सही है, थोड़ी बहुत गाड़ियों के रिव्यू देखे, थोड़ी बहुत जनरल यूट्यूब देखा, और फिर उसके बाद तुम्हारा भाई सोने गया। और अपने कमरे में जो नींद आती है ना भाई, अनबीटेबल। खैर अभी तो इट्स ऑलमोस्ट 9:50 इन द मॉर्निंग। 10 मिनट में अपन लोगों का कल का व्लॉग लाइव हो जाएगा, जो तुम लोगों ने शायद से ऑलरेडी देख ही लिया होगा। सो अभी तो अपन लोग क्या करते हैं, अभी लोग फटफट चलते हैं, चल के नहाना धोना निपटाते हैं, क्योंकि 10 बज चुके हैं। ब्रेकफास्ट भी खाना है हम लोगों ने, बिना ब्रश करे ब्रेकफास्ट नहीं मिलेगा। फिर अपन लोगों ने थोड़े बहुत कमरों की भी सेटिंग करनी है, वो भी करते हैं। चादर वगैरह तो खैर मैंने कल ही चेंज करवा ली थी, बट हाँ ओवरऑल बढ़िया है। क्या अभी तो सबसे पहले चल के नहाना धोना निपटाता है, फिर तुम लोगों का धार होके ही मिलता है। और मैं कैसे स्लेंडर मैन सा लग रहा हूँ। टेंशन ना लो, मम्मी ने ऑलरेडी एप्पल्स और पेयर्स जितने भी वहाँ पे पड़े थे सारे एकदम बढ़िया तरीके से धो के रख रखे हैं। खैर अभी तो इट्स ऑलमोस्ट 11 और शुड आई से पूरे 11 इन द मॉर्निंग। और अभी पता चला आज लाइना स्कूल भी नहीं गई, तो वो ऊपर उसकी ऑनलाइन क्लास चल रही है। और बढ़िया वो भी घर पे रहेगी तो थोड़ा बहुत रौनक मेला भी रहेगा। भाई भूख इतनी लग रही है ना कि जैसे एप्पल ही दिखाना मेरे को कि मैं यही खा लूंगा। अभी लोग यार तो सफाइयाँ चल रही है, इतना कुछ अपन लोग कर नहीं सकते। थोड़ी देर बाहर बैठते हैं, बाहर आराम से अपना एप्पल खाते हैं, वहाँ पे बैठते हैं उसके पास छतरी के बाहर। तो यार जैसे अंदर की सफाइयाँ आएंगी फिर अपना ब्रेकफास्ट लग जाएगा। तो मेरे को इतना पता है ब्याज ब्रेकफास्ट में घर का बना हुआ बटर है, उसके साथ पता नहीं क्या पराठे भी हो सकते हैं, आधा गट्टा भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, और बाद में पहुँच जाएगा। अभी तो एप्पल इंजॉय करते हैं। तो वहाँ पे देख लो एकदम बढ़िया तरीके से अपने गर्मा गर्म पराठों की तैयारी हो रही है, जो कि आज का हमारा ब्रेकफास्ट भी होने वाला है। एंड ऑन टॉप ऑफ दैट ये देखो घर का निकला हुआ फ्रेश मक्खन, मतलब इतना ज़्यादा सॉफ्ट है ना ये, इतना ज़्यादा कहने की हद नहीं। एंड ऑन टॉप ऑफ दैट दही। तो बस जैसे वो अपना पराठा तैयार होता है, जितनी देर में पराठा तैयार हो रहा है उतनी देर में अपन लोग अपनी प्लेटिंग करते हैं, फिर आराम से भाई जी खिलारा पैन आला भाई जी। मेरे को ना मतलब आलूओं के पराठों की इतने टाइम से क्रेविंग हो रही थी, भी ऐसा हो गया था कि बस मेरे को मिल जाए, चाहे बाजार ही मिल जाए।
बट भाई पता नहीं मम्मी को कैसे पता लग जाता है कि बच्चों को किस चीज़ की क्रेविंग होती है। मम्मी ने बना दिया आलू के पराठे, वो भी घर का मक्खन, घर की नहीं है। मतलब इतने ज़्यादा बढ़िया, इतने ज़्यादा। मैं देखो ब्लॉग करते करते मैं इतना खा गया। खैर अब तो मेरा ब्रेकफास्ट भी हमारे सामने आ चुका है, जो कि मैं 10 बार ही कह चुका हूँ। होने वाला है आलू के पराठे, घर का मक्खन और घर की दही। तो बस फटफट इसको ख़त्म करते हैं, फिर थोड़ी देर रेस्ट मारते हैं। उसके बाद शायद मम्मू के रूम में एसी भी लगना है, तो हाँ वो भी देखेंगे कैसे लगता है कैसे नहीं, क्योंकि मैं भूल गया एसी कैसे लगता है। पहले फटाफट ये ख़त्म करते हैं अपना ब्रेकफास्ट। अरे भाई जी, मतलब मैंने सुबह एप्पल जो खाया वो तो खाया सो खाया, उसके ऊपर से भी 4 पराठे, इतना सारा मक्खन और इतनी सारी दही, मतलब डबल मक्खन डबल दही। और वो इस टाइम पे ना मेरा पेट यहाँ तक भर रखा है, एंड आई एम सो फुल राइट नाउ। इतना ज़्यादा कहने की हद नहीं। खैर अभी देखते ही देखते दोपहर के 1 बज चुके हैं, और अभी मेरे को और पापा को मार्केट जाना है। एक तो अपन लोगों ने कुछ ग्रॉसरी से रिलेटेड सामान लेके आना और 2-3 चीज़ें और लेके आनी है। तो हाँ ठीक है, अभी फटफट चलते हैं, चल के काम भी निपटा जाते हैं, क्योंकि मेरा पेट ना फुल हो रखा है और अभी मेरे में ना पूरी एनर्जी है। बट हाँ एक चीज़ पता है, जैसे ही 2 बजे पार होंगे ना वैसे ही मेरे को नींद आ जाएगी। सो हाँ, दिस इज द परफेक्ट ब्रैकेट टू कंप्लीट एनी वर्क विच नीड्स और रिक्वायर्स एनर्जी। चलो मौसम भी बड़ा गंदा सा हो रहा है। अभी जब हम निकले थे तब एकदम बढ़िया से बादल हो रखे थे, सो हाँ छाया थी, और देखते ही देखते बस घर से अपन लोग यहाँ तक पहुँचे हैं FR चौक तक, और धूप निकल आई। और ये धूप इतनी ज़्यादा क्लियर है ना, मतलब आंखों चुभ रही, आंखें भी नहीं खुल रही पूरे तरीके से। क्या यार, सारा मूड खराब कर दिया धूप ने। ऑलमोस्ट 3 in the afternoon, और वैसे तो मेरे को घर आए को 1-1.5 घंटा हो चुका है। मतलब मैं 1 बजे के करीब घर आ गया था, 2 ही घंटे हो चुके हैं वैसे तो। लेकिन पिछले 2 घंटे से मैंने व्लॉग इसलिए नहीं करा क्योंकि मैं आराम से रेस्ट कर रहा था, और मेरे को पता ही चला कि मैं बिना AC बिना पंखे के कैसे सो गया। और अब मेरे चेहरे पे पसीना देखो भाई, मतलब कितना ही गंदा पसीना है, कितना ही ज़्यादा। खैर अभी तो ऑलमोस्ट 3 बज चुके, जैसे मैंने तुम लोगों को बताया। थोड़ी देर में ऊपर AC भैया लगाने आ जाएंगे। AC ऑलरेडी आ चुका है, आ ही चुका है AC, मतलब तुम समझ लो यहीं पे ही पहुंच चुका है। सो AC भी आ चुका है, तो बस जैसे भैया आते हैं फिर अपन लोग ऊपर चलते हैं, AC की फिटिंग कराते हैं। अभी तो देखते ही देखते 2 घंटे और पास हो गए, और 3 से 5 कैसे बज गए पता ही नहीं चला। और मैं अभी भी दोबारा सो गया था, लेकिन हाँ अब इतनी कंफर्टेबल नींद नहीं सोया। वो एक बार पसीना छूट गया ना, सो इतना मज़ा नहीं आया। खैर अभी जो है अभी जस्ट अभी भैया जो है आ चुके हैं AC लगाने के लिए। सो अपन लोग भी ऊपर चलते, ऊपर चल के फटफट AC का देखते हैं भी हाँ लगता कैसे है। हमारे घर में AC 11-12 साल पहले लगे थे। हाँ मतलब 11-12 साल से ये AC चल रहे हैं, तो तब से लेके अभी तक मैंने देखा भी हाँ बॉटम से AC कैसे लगता है। तो बस फटफट ऊपर चलते हैं और देखते हैं। ऑल राइट। जितनी देर में मामू औरों के AC का काम हो रहा है उतनी देर में अपन लोग चलते हैं मार्केट। एक तो कल मैंने ना एक राखी पसंद करी थी अपने लिए। हाँ मैं अपने लिए राखी खुद पसंद करता हूँ, क्योंकि मेरे को प्रैक्टिकल सी राखी ज़्यादा अच्छी लगती है, ਜਿਹੜੀ अट्रैक्टिव भी हो और आजकल उसमें भी हो, फैशन में भी हो और ओवरऑल परफेक्ट सी हो। सो वैसी एक राखी है स्क्विड वाली, वो मेरे को पसंद आई है। एंड ऑन टॉप ऑफ दैट अपन लोगों को भी पता चला कि मम्मी पापा के AC का स्टेबलाइजर भी उड़ चुका है। सो वो स्टेबलाइजर भी उठाना अपन लोगों ने, वो भी रात तक लग जाएगा। सो बस अभी पुंडी की चाबी चकते हैं, ट्राइपॉड को रखते हैं अपन लोग यहीं पे ही। पुंडी की चाबी ये, और एक और फन फैक्ट, ये जो पुंडी की चाबी है ना ये भी एक टाइम पे रखी थी। तो बस ये उठा ली और साथ में कुछ खाने का भी देख लेंगे। फटफट चलते हैं और चल के निकलते हैं अपना सामान लेने के लिए।
सो फाइनली अभी जो है स्टेबलाइजर तो अपन लोगों को मिल चुका है। जहाँ तक राखी की बात है, राखी यार देखो जाने का प्लान तो था, बट अभी ना मेरे को मार्केट का सारा हालात ठीक नहीं लग रहे। मतलब रश मेरे को ठीक ठाक लग रहा है। तो थोड़ी देर में रात हो जाएगी, फिर अपन लोग चलेंगे। अब तो खैर पहले ये घर पे रख के आते क्योंकि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट, कभी भैया ना भाग गए। ऐसे तो मेरे ख्याल से दूसरे भैया ने लगाना, बाकी भाई कुछ नहीं कह सकता। आई हैव नो आइडिया। मेरे को बस इतना ऑर्डर मिला था कि यहाँ स्टेबलाइजर लेके आना है, तो लेके चलते हैं अपन लोग। सो अभी तो मैं थोड़ी देर के लिए स्टेबलाइजर ड्रॉप करने घर आया था, जो कि मैंने कर दिया है। अब फटफट चलते हैं, चल के राखी भी ले आते हैं, क्योंकि मेरे को बस एक चीज़ की टेंशन है, वो राखी आउट ऑफ स्टॉक ना हो जाए। क्योंकि जो वो आउट ऑफ स्टॉक होगी ना, पंगा पड़ जाएगा। तो बस कुंडी की चाबी कुंडी में ही लग रखी है, गेट खोलते हैं और निकलते हैं। तो फाइनली अभी जो है राखियाँ जो मैंने लेनी थी वो तो ले ली। तुम लोगों को आराम से घर चल के दिखाऊंगा केड़ी केड़ी ली है, और उधर फटफट चलते हैं कोल्ड ड्रिंक लेने। तो फाइनली अभी जो है सारा सामान लेके अपन लोग घर वापस आ चुके हैं। एक ये राखी है। ओवरऑल मेरे को राखी इतनी बढ़िया क्वालिटी नहीं है, बट हाँ ये जो इसके ऊपर ये लगा रखा है ना जमूरा सा, ये काफ़ी प्यारा है। और ये वो स्क्विड गेम वाली है, मतलब ये राखी और ये उसके साथ का की चेन है। सो हाँ ओवरऑल काफ़ी बढ़िया, काफ़ी प्यारा कॉम्बिनेशन है, एंड आई एम हैप्पी जस्ट बिकॉज ऑफ दिस। वैसे तो इट्स ऑलमोस्ट 7:07 इन द इवनिंग, और हमारे पास दिखाने को कुछ नहीं बचा, आप लोगों के पास देखने को कुछ नहीं बचा। सो इट्स दी नोट पे करते हैं आज वीडियो को एंड। होप करता हूं तुम लोगों को आज वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। कल फिर मिलेंगे एक नई एक्सपीरियंस के साथ। टिल देन बाय बाय, पीस आउट, लव यू ऑल। और ये ना इसका ये स्क्विड गेम सा सीधा नहीं हो रहा, नहीं तो ये बंदा इतना प्यारा है ना, साइड से ही देख लो। ये दीदी ने खोलने से मना किया है, अभी हाँ राखी वाले दिन ही खोल लेंगे। सो हाँ ठीक है, अपन लोग इसको उसी दिन ही खोलेंगे।